નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ પાંચના હિન્દી વિષયની જે એકમ કસોટી આવી ચૂકી છે તારીખ પંદર ત્રણ બે હજાર પચીસના રોજ તે ટ્રાન્સફર કરીને તારીખ સત્તર ત્રણ બે હજાર પચીસના રોજ લેવાની છે તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને પણ જરૂરથી શેર કરજો જોઈએ પ્રશ્ન એક નિમ્નલિખિત વિષય પર પાંચ છ વાક્ય લીખીએ જેમના ગુણ પાંચ તપેલું છે છે દીપાવલીના વિશે પાંચ છ વાક્ય લખેલા છે ત્યાર પછી વિભાગ બે ની અંદર સ્વચ્છતા કા મહત્વ ત્યાર પછી વિભાગ ત્રણ માં મેરા ગાઉ ત્યાર પછી વિભાગ ચાર માં ગાય અને વિભાગ પાંચની અંદર જલાશય કા ઉપયોગ તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ પાંચની ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંક સોલ્યુશન તારીખ સત્તર ત્રણ બે હજાર પચીસના રોજ હિન્દી વિષયના ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંક સોલ્યુશનની પીડીએફ આપણે એપ્લિકેશન ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પરથી મળી જશે અને વોટ્સઅપ નંબર પરથી પણ મળી જશે તો પ્રશ્ન બે નિમ્નલિખિત પ્રશ્ન કે के उत्तर एक वाक्य में लिखे गुण पाँच विभाग एक, नंबर एक, कच्चे टमाटर का रंग कैसा होता है कच्चे टमाटर का रंग हरा होता है नंबर बे लौकी से क्या क्या बन सकता है लौकी से हलवा रायता और कोफ्ते बन सकता सकते हैं नंबर त्रा अंधेरा कौन दूर करता है दीपक उजाला फैलाकर अंधेरा दूर करता है नंबर चार डाकुओं ने क्या प्रतिज्ञा की डाकुओं ने फिर कभी लूटमार न करने की प्रतिज्ञा की नंबर पाँच गंदगी से हमें कौन कौन सी बीमारियां होती है गंदगी से हमें उल्टी दस्त जुकाम बुखार दाद, खुजली आदि बीमारियां होती है विभाग बे मा नंबर एक मसाले से रसोई में क्या फर्क पड़ता है मसालों से रसोई को स्वाद और सुगंध मिलते हैं नंबर बे लौकी के रंग के बारे में एक वाक्य लिखे लोके का रंग हरा होता है नंबर त्राम फूलों से हमें क्या सीख मिलती है फूलों से हमें सदा हंसते रहने की सीख मिलती है नंबर चार काफिला कहाँ जा रहा था काफिला बगदाद जा रहा था नंबर पाँच गांव या शहर में पानी के स्रोत कौन कौन से हैं गांव या शहर में कुआं नदी तालाब चेक डैम ट्यूबवेल आदि पानी के स्रोत है विभाग त्राम नंबर एक दुमदुमा गाँव के लोग क्यों परेशान थे दुमदुमा गाँव में पानी की कमी थी और उसके कारण गाँव वालों के खेत सूख थे सुखे थे बच्चे पानी में खेल या तैर नहीं पाते थे इसीलिए लोग परेशान थे नंबर बे अजय को उपहार देने के लिए मोहन ने क्या खरीदा मोहन ने अजय को उपहार देने के लिए कहानियों की पुस्तक खरीदी नंबर त्राम बगिया में खुशबू कौन फैलाता है बगिया में फूल खुशबू फैलाता है नंबर चार पानी की कमी से हमें क्या परेशानी होगी पानी की कमी से हमें पीने में खेती में बिजली में रसोई में और सफाई में दिक्कतें हो सकती है जिससे जीवन कठिन हो जाएगा नंबर पाँच पूर्णमासी का चांद कैसा है पूर्णमासी का चांद गोल है विभाग चार तमा नंबर एक कौन सी सब्जी कलगीदार होती है बैंगन की सब्जी कलगीदार होती है नंबर बे लड़के की माँ ने उसे क्या सीख दी थी लड़के की माँ ने उसे हमेशा सच सच बोलने की सीख दी थी नंबर तीन तालाब में पानी कैसे भर गया तालाब में पानी बरसात आने के कारण भर गया नंबर चार आप बरसात के पानी में क्या क्या करते हैं हम बरसात के पानी में नहाना कागज की नाव चलाना चाय पकोड़े खाना और पानी जमा करना अच्छा लगता है नंबर पाँच बगिया में कौन कौन से फूल होते हैं बगिया में गुलाब गेंदा कमल सूरजमुखी चमेली मोगरा बेला गुलदाउंदी रजनीगंधा और कई रंग भी रंगे फूल होते हैं विभाग पाँच मा नंबर एक हमारे देश का भविष्य कौन है हमारे देश का भविष्य बच्चे है नंबर बे झील के कार किनारे की जमीन कैसी थी झील के किनारे गीली जमीन थी नंबर त्रहण कौन कौन सी सब्जियों का स्वाद कड़वा होता है करेला कंकोड़ा और मेथी की भाजी का स्वाद कड़वा होता है नंबर चार कोमल भाव बहाने के सीख हमें कौन देता है कोमल भाव बहाने के सीख हमें हवा के झोंके देते हैं नंबर पाँच लड़के ने असरफियाँ कहाँ रखी थी लड़के ने असरफियाँ अपनी सदरी के પ્રશ્ન ત્રણ નિમ્નલિખિત વાક્ય મે અનુવાદ કીધ્યો જેમના ગુણ પાંચ વિભાગ એક નંબર એક बंदर पेड़ पर लटक रहा है वंदरो झाड़ पर लटकी रो सोनल ने बाजार से साड़ी खरीदी सोनल ने बाजार साड़ी खरीदी रामपुर गांव में बड़ा अस्पताल है रामपुर गांव में एक मोटी हॉस्पिटल है सीमा रसोईघर में खाना बनाती है सीमा रसोड़ा में भोजन बनावे। रीना गांव में रहती है रीना गांव में रहे विभाग बे अंबाजी बड़ा यात्राधाम है अंबाजी एक मोटू यात्राधाम नंबर बी विशाल क्रिकेट खेलता है विशाल क्रिकेट रमे प्रिया, प्रिया पांचवी कक्षा में पढ़ती है प्रिया में अभ्यास छे जंगल में शेर रहता है सिंह जंगल में रहे छे आज दीपावली का त्यौहार है आज दिवाली नो त्यौहार छे विभाग त्र वेदांत तो गाना गा रहा है वेदांत तो गीत गाई रो पेड़ पर चिड़िया बैठी है झाड़ पर चकली बैठी है, खरगोश कूद रहा है ससलू कूदी रुँ कक्षा में छात्र पढ़ रहे हैं, वर्ग मद्यार्थी अभ्यास कर आसमान में इंद्रधनुष है आकाश में है, विभाग चार तेमा एक, हम घूमने जा रहे है, अमे रही है। सागर में समुद्र में हो तरी रही है आप कहाँ जा रहे हैं तमे क्या जा दक्ष साइकिल चला रहा है दक्ष साइकल चलावे नंबर पांच यह मछली काफी बड़ी है आ मछली खूबज मोटी है विभाग पांच नंबर एक મુજે મીઠાઈ ખાના બહુ પસંદ હે મને મીઠાઈ ખાવાનું બહુ ગમે છે કાફી ભીડ હે બજારમાં ઘણી ભીડ છે જંગલ મેં મોર નાચ રહ હૈ મોર જંગલમાં નાચી રહ્યો છે કુત્તા ભોંકૂત ભસી રહ્યો છે પાઠશાળામાં આજ છુટી હૈ શાળામાં આજે રજા છે પ્રશ્ન નિમ્નલિખિત વાક્યો મેં વિશેષણ છાંટ કર લીખે જેમના ગુણ પાંચ વિભાગે નંબર रीना लाल गाजर खा रही है लाल नंबर बे यह मीठा सेब है मीठा नंबर तरन गिलास में थोड़ा पानी है थोड़ा नंबर चार मेरे पास हरी पेन है हरी नंबर पांच यह घोड़ा तेज दौड़ता है तेज विभाग बे नंबर एक मेरे पास चार गुलाब है चार नंबर बे तितली रंग भी, रंगी है रंग बिरंगी नंबर त्रोन श्रेय सुंदर लड़की है सुंदर नंबर चार किंजल के पास ज्यादा पैसे है ज्यादा नंबर पाँच खेत में सफेद गाय चढ़ती है सफेद विभाग त्रमा नंबर एक नम्रता के पास बड़ी पेंसिल है बड़ी नंबर बे पर्वत पर बड़ा मंदिर है बड़ा नंबर तरन धरती पर हरियाली छा गई हरियाली नंबर चार मोहन ईमानदार लड़का था ईमानदार नंबर पाँच गिलास में थोड़ा दूध है थोड़ा विभाग चार तेमा नंबर एक सुरेश होशियार लड़का है होशियार नंबर बे महेश नेक लड़का है नेक नंबर तरन सविता ने सफेद साड़ी पहनी है सफेद नंबर चार आज कुत्ते ने थोड़ा दूध पिया थोड़ा नंबर पांच राजेश क्रोधी लड़का है क्रोधी विभाग पांच नंबर एक वनिता सुंदर लड़की है सुंदर नंबर बे मेरे पास सात रुपये है सात नंबर बे अंबाजी प्रसिद्ध मंदिर है प्रसिद्ध नंबर चार रौनक बहादुर लड़का है बहादुर नंबर पांच खरगोश का शरीर कोमल है कोमल प्रश्न पांच निम्नलिखित वाक्यों में से क्रियापद पद छाट कर लिखिए जमना गुण पांच विभाग एक नंबर एक रमा दौड़ती है दौड़ती है नंबर बे इरफान पानी पीता है पीता है नंबर तन तुषार खेलता है खेलता है नंबर चार राधा काव्य लिखती है लिखती है नंबर पांच किंजल पढ़ती है पढ़ती है विभाग बे। तेमा नंबर एक, दक्षा अंबाजी जा रही है जा रही है नंबर बे भाविक सुंदर चित्र दिखाता है दिखाता है नंबर तरन में सुबह में भजन सुनता हूँ सुनता हूँ नंबर तरन नंबर चार जयस दौड़ रहा है दौड़ रहा है नंबर पांच भावना दूध पीती है पीती है विभाग त्रमा नंबर एक विक्रम चल रहा है विक्रम चल रहा है तो चल रहा है नंबर बे सीमा गा रही है गा रही है नंबर तरण जनक कूद रहा है कूद रहा है नंबर चार जानकी तैर रही है तैर रही है नंबर पाँच खरगोश घास खा रहा है खा रहा है विभाग चार तिमा नंबर एक लड़की नाच रही है नाच रही है नंबर बे खरगोश कूद रहा है कूद रहा है नंबर तरन चार में सो रही है सो रही है नंबर चार काता खाना खा रही है खा रही है नंबर पाँच विनय रो रहा है रो रहा है विभाग पाँच तिमा नंबर एक माधवी चल रही है चल रही है नंबर बे कोमल पढ़ रही है पढ़ रही है नंबर तर रमेश गा रहा है गा रहा है नंबर चार जानकी नाच रही है नाच रही है नंबर पांच सुरेश कहानी सुनता है सुनता है तो विद्यार्थी मित्रों फिर आप बीजे एकम एक कसौटी संपूर्ण सॉल्यूशन साथ आ वीडियो लिंक तुम्हारा तो मित्रों दोस्तों जरूर शेर करजो जे ने सोलूशन लाभ मिली रहे